आपने घर को साफ करने वाले वैक्यूम क्लीनर का नाम तो सुना ही होगा, लेकिन क्या आपने समुद्र में रहने वाले वैक्यूम क्लीनर का नाम सुना है? मैं बात कर रही हूँ डग ओंग की, जो सिर्फ इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन में पाई जाती है। साइंटिस्ट का कहना है कि ये समुद्र में रहने वाली बाकी जानवरों की निस्बत एलिफेंट के सबसे करीब रिश्तेदार है। इनका वजन करीब 750 किलो हो सकता है। अपने वजन की तरह खाना भी ये उसी तरह ही खाती हैं। करीब 30 से 35 किलो तक घास खा सकते हैं। ये जो इनको घास मिलती है वो समुद्र के सरफेस से मिलती है।